तो कैसे हो गाइस। आज आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि एक कीबोर्ड के अंदर क्या क्या होता है। तो गाइस देख सकते हैं ऊपर से कीबोर्ड ऐसा ही होता है, और ये जो कीबोर्ड है गाइस आज इसके अंदर क्या क्या है तो सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा मैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले इस कीबोर्ड के पीछे देख लेते हैं। तो पीछे जो है कुछ नाट है और कुछ जॉइंट है जो एक इस कीबोर्ड को जुड़ा हुआ है। तो गाइज चलो सबसे पहले इस नाट को खोल लेते हैं गाइज एक एक करके। तो नाट को जब एक एक करके खोल रहा हो तो गाइज तो ये बहुत सारे नाट है, लगभग 15 नाट है गाइज। तो गाइज आप इसको खोल लेते हैं गाइज, देखते इसका अंदर क्या है। तो गाइज देखते, वाह गाइज आप लोग देख सकते हो कि कितना अच्छा व्यू है गाइज इसके अंदर। वाह। तो गाइज ये है कीबोर्ड के अंदर की कुछ चीज़ें जो आप लोगों को दिखाना चाहता था। तो देख सकते हैं आप लोग कि इसके अंदर एक पेपर टाइप का प्लास्टिक का जिससे ही सभी काम होता है गाइज। ये जो नीचे के रबर है गाइज ये इसके ऊपर ही प्रेस होता है और इससे ही जो कनेक्ट होता है। तो ऐसे ही ये चलता है गाइज। तो ये कीबोर्ड के अंदर गाइज इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं है, लेकिन ये जो प्लास्टिक का पेपर है देखने में बहुत कमाल का है गाइज। यही सारे सिग्नल जो है कंप्यूटर को देता है गाइस। तो ये बहुत महत्वपूर्ण काम में आते हैं इस कीबोर्ड के अंदर। तो गाइस इसको और भी बारीकी से देख सकते हैं गाइस, और भी क्लोजली दिखाता हूँ। तो ये है उसका उस मटेरियल जो इसको कनेक्ट जो सिग्नल है उसको रिसीव करके कंप्यूटर में भेजते हैं गाइस। तो ये है वो पेपर गाइस। तो देख सकते हैं आप लोग कि इसका व्यूज़ कैसे है। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताओ, और अगर पसंद आया वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो वीडियो को अपने दोस्त के साथ, और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।